हम लोग आज हम बनाए स्लैंग। चलो शुरू। कौन सा? मुझे मजा bubbles bubbles तो ऐसा हम बहुत सारे बबल्स देखते हैं। अब हम चलने चले। बस तरह और टीटा पानी कर देते। फैंस तो से कलर ते होना है। चल येलो कलर के बनाते हैं। येलो पर ज्यादा नहीं आएगा तो ऐसे डालना पड़ेगा। मजा ये स्लैंग दे तो सब दे तो ये तो जर्नी बन सकते भाई। तो मैं जीते। Denied. तो मैं जीते। इससे बड़ी स्लाइम मेरी स्लाइम येलो मेरी दा वो क्या बोलते हैं जैसे येलो मेरी स्लाइम येलो मेरी जैसी येलो थोड़ा सा हम और रेड कर देते सुपर स्लाइम डाल देते। ये मैंने डाला है सुपर स्लाइम। इससे फैन वर्जन में स्लाइम बनती है। तो ये मैंने दी ना देता ना। चलो इसे शाइनी डालते हैं। ये देखो तो बड़ी बनी है। मैं से चीजें करते हैं निकालू। चलो रेडी।
दोस्तों। इस पीस पे नहीं डालना, ऐसा लगता तेज बना रहा है ना। मेरी तो ऐसे लगता तेज बना रहे हैं। ऐसे लगता दोस्तों हम तेज बना रहे हैं ना। तो नहीं ऐसा तो पापा था आज मेरा नानू तो बर्थडे है, तो आज मैं नानू तो देता हूँ। बंद नहीं करा मैंने अभी। दोस्तों जैसे लगी मैं इसलिए मैं थक गई हूँ, तो मुझे ये बड़ा सा बर्तन है। मम्मी मेरे से बड़ा सा बर्तन रही है। अब मैं तुम लोग तो मजा सिखाऊंगी।
कि हमें बनाया सुपर बोल रही थी ना मज्जा सिता दीदी ये दे तो फिर हम ऐसे से इसको मिक्स देते ऐसे ऐसे करते तब तक हम उसको मिक्स देते फिर हम तो खेलने करने वाले 10 के हम उसको मिक्स देते ढांसते मुझे पता था कैसे मुझे इसलिए मजा आया ना मुझे मजा आ रहा है खेलने में मजा आ रहा है खेलने में ये देता पानी के नीचे तो चिस्ता जाता तो मैंने मजीद ये बन लिया अब इसको निकालने दे छोड़ फोड़ चले थे हम मम्मा ने तो छोड़ फोड़ते देते हम चलो छोड़ फोड़ते आप आयो तो छोड़ फोड़ते
चुप है ना. अंदर और पापा टीवी देखते हैं. पापा आए भी नहीं, हमारी आवाज सुनते. थोड़ा बात करते. चलो चलो आओ आओ. भाई नहीं हम थे. मम्मा आ रही है, चलो सो जाते हैं फटाफट. कैसे मम्मा दे. Denied. हाय फ्रेंड्स, कल मिलेंगे. अरे 10 वीडियो में. बाय.